हेलो लिटिल चैंपियंस, टीना स्टडी क्लास हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपकी प्यारी टीना दीदी। तो बच्चों, क्या तुम सब बर्ड्स के नाम जानते हो? आज हम एक एक करके सबको पहचानेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ये देखो बच्चों, स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गोरैया कहते हैं। ये छोटी और प्यारी होती है और घरों के आसपास रहती है। ये देखो बच्चों, पैरोट। पैरोट को हिंदी में तोता कहते हैं। ये इंसानों की आवाज की नकल भी कर सकता है। ये देखो बच्चों, पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और ये अपने सुंदर पंख फैलाकर नाचता है। ये देखो बच्चों, क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। ये काले रंग का होता है और बहुत चालाक होता है। ये देखो बच्चों, पिजियन। पिजियन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। ये दाने और बीज खाना पसंद करता है। ये देखो बच्चों, ईगल। ईगल को हिंदी में चील कहते हैं। ये दूर से ही अपने शिकार को देख लेता है। ये देखो बच्चों, आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये रात में जागता है और दिन में सोता है। ये देखो बच्चों, डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। ये पानी में तैरता है और जमीन पर भी चल सकता है। ये देखो बच्चों, hen। hen को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये अंडे देती है। ये देखो बच्चों, रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। ये सुबह जोर से बांग देता है और लोगों को सुबह उठने का संकेत देता है। ये देखो बच्चों, स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। ये सफेद और बहुत सुंदर होता है और पानी में बहुत शांति से तैरता है। ये देखो बच्चों, फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में फ्लेमिंगो कहते हैं। ये गुलाबी रंग का सुंदर पक्षी होता है और पानी में खड़े होकर खाना ढूंढता है। ये देखो बच्चों, किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। ये पानी में गोता लगाकर मछली पकड़ता है। ये देखो बच्चों, वुडपीकर। वुडपीकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये पेड़ों पर खटखट करता है और पेड़ के अंदर से कीड़े निकाल कर खाता है। ये देखो बच्चों, पार्ट्रिज। पार्ट्रिज को हिंदी में तितर कहते हैं। ये जमीन पर चलता है और बहुत तेजी से दौड़ सकता है। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। इसके पैर बहुत लंबे होते हैं और पानी के पास खड़ा रहता है। ये देखो बच्चों, वल्चर। वल्चर को हिंदी में गीद कहते हैं। ये बहुत ऊंचा उड़ता है और वातावरण को साफ रखने में मदद करता है। ये देखो बच्चों, हॉक। हॉक को हिंदी में बाज कहते हैं। ये बहुत तेज उड़ता है और अपने शिकार को तेजी से पकड़ता है। ये देखो बच्चों, नाइटिंगेल। नाइटिंगेल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं। ये बहुत मीठा गाना गाती है और इसकी आवाज सुरीली होती है। ये देखो बच्चों, कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। ये कुकू की प्यारी आवाज करती है जिससे मन खुश हो जाता है। तो बच्चों, आज हमने सीखे 20 पक्षियों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।